नमस्ते फ्रेंड, हम आज एक चिकन का रेसिपी दिखाएंगे। आप लोग शुरू से लास्ट तक देखिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। देखिए कैसा बनाते हैं। फ्रेंड, आज ना हम एक चिकन का रेसिपी दिखाएंगे। वो फ्राई चिकन है, थोड़ा अलग है। आप लोग देखिए। अभी ये चिकन को हम मैरिनेट करेंगे। बोनलेस है और 2 लेग पीस है। अभी प्याज, लहसुन, अदरक का पेस्ट, दही, गोल मिर्ची का पाउडर, चिल्ली पाउडर, हल्दी पाउडर, जीरा धनिया का पाउडर, मिक्स मसाला पाउडर, नमक, नींबू, मैरिनेट करके हम आधा घंटा रख देंगे। फिर एक कॉर्नफ्लावर है, अंडा, नमक, गोल मिर्ची पाउडर, अभी चिकन में ना ये गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे। लौंग, इलायची, दालचीनी 1 स्पून, इसमें डुबा के तेल गरम हो गया।
ढक देंगे। एक साइड हो गया, अभी इसको पलटी कर देंगे। और पूरा कवर कर दें। थोड़ी पत्ती, हो गया। अभी 2 मिनट कवर करके रख के फिर सर्व करेंगे। हो गया, देखिए हम सर्व कर दिया। आप लोग घर में एक बार ट्राई करिए। मेरा रेसिपी अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिए। बाय।